शाम ढल रही थी। कच्ची सड़क पर लाल साड़ी पहने एक बूढ़ी माँ अकेले चल रही थी। उम्र ने शरीर को थका दिया था, पर चेहरे पर हिम्मत अब भी जिंदा थी। गांव के बाहर झाड़ियों से अचानक सांप फुफकारा। माँ ठिठक गई। उसी पल उसका वफादार कुत्ता आगे कूद पड़ा। उसने भौंककर सांप को दूर भगाया, खुद घायल हो गया। माँ कांपते हाथों से उसे सीने से लगा लिया। आंसू मिट्टी में गिर पड़े। उस दिन माँ समझ गई, खून का रिश्ता नहीं, प्यार और वफा